मैंने एक बच्ची लाया है। हाय, मेरा नाम विकेश यादव है और आप देख रहे हैं विकेश पेट्स। तो सबसे पहले आप इसके आंखों का शौक कीजिए और इसके बाद देखें इसका पर भी देख सकते हैं। हालांकि इसका पर मैंने बांध रखा है और जो इसके नाखून हैं वो भी काले हैं एकदम अच्छे तरीके से। हालांकि ये थोड़ी सी दुबली पतली है, खैर कोई बात नहीं। हमने जहाँ से लाया है उनसे पता किया तो उन्होंने बताया कि जो इसकी माँ थी वो बचपन में इसको छोड़कर भाग गई। जो इसके ऑनर हैं उनसे हमने पता किया तो उन्होंने बताया कि मैंने इसको अपने हाथों से खिलाकर बड़ा किया है। फिर हमने उनसे संपर्क किया और अपने फार्म के लिए इसको फाइनल कर लिया है।